हमारा घर उजड़ा है ताकि तुम्हारा सपनों का महल बन सके। तुमने अपने सपनों का नक्शा बनाया, पर हमारे जख्मों का हिसाब कौन रखेगा? जिस जंगल में हमारी सांसें बसी थीं, वहां अब मशीनों की दहाड़ गूंजती है। हमारे बच्चों की किलकारियां अब चीखों में बदल चुकी है। हम भागते हैं, पर भाग कर जाएं भी तो कहां, जब हर दिशा में बस उजड़ते सपने बिखरे पड़े हैं। हम जानवर हैं, पर तुमने इंसान होकर भी अपनी इंसानियत मिटा दी। एक दिन जब तुम्हारे सपनों के महल तैयार हो जाएंगे, तब शायद तुम्हें हमारी चीखें याद आए, पर तब बहुत देर हो चुकी होगी।